अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल टेक्निकल फैसल्स। आज की वीडियो के अंदर मैं आपको एक नई जॉब के बारे में बताऊंगा जो कि पाकिस्तान रेलवे में अनाउंसमेंट हुई है। आपने अप्लाई कैसे करना है, कौन कौन अप्लाई कर सकता है, मैं आपको मुकम्मल तरीकाकार एक ही वीडियो में सिखाऊंगा। अगर आप हमसे अप्लाई करवाना चाहते हैं, प्रोफेशनल सीवी बनवाना चाहते हैं, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप नंबर मिलेगा, आप रब्ता कर सकते हैं। पाकिस्तान रेलवे की इस लेटेस्ट जॉब के लिए आप पूरे पाकिस्तान से अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपकी तालीम मैट्रिक है, इंटरमीडिएट है या आपने डिप्लोमा किया हुआ है तो आप इन पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो अप्लाई आपका ऑनलाइन होगा, एक पोर्टल के जरिए आप अप्लाई करेंगे, आपका अकाउंट बनेगा। इसके बाद आप अपनी मुकम्मल प्रोफाइल बनाएंगे, प्रोफाइल बनाने के बाद आपका अप्लाई हो जाएगा। अप्लाई होने के बाद फिर आपका टेस्ट भी होगा, आपका इंटरव्यू होगा, उसके बाद आपकी फाइनल सिलेक्शन होगी। अभी मैं आपको अप्लाई का मुकम्मल तरीका बताता हूँ कि आपने ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है, ऑफिस की एडवर्टाइजमेंट कैसे मिलेगी, इसमें कितनी पोस्ट हैं जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, और इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है, फॉर्म आपने कैसे फिल करना है। तो इससे पहले मैं मुकम्मल इसकी एडवर्टाइजमेंट आपको दिखाऊंगा जिसमें आपको इसकी जॉब के वाले से मुकम्मल इन्फॉर्मेशन मिलेगी, कौन कौन अप्लाई कर सकता है। इसके बाद आपने कौन से पोर्टल के जरिए अप्लाई करना है, और इसमें जो आपका टेस्ट होगा उसके हवाले से भी आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी, आपके इंटरव्यू के हवाले से भी। तो आपने वीडियो स्किप नहीं करनी, वीडियो आपने मुकम्मल देखनी है, आपको मुकम्मल इन्फॉर्मेशन मिलेगी। तो सबसे पहले आप इसमें चेक कर सकते हैं, डिपार्टमेंट की बात करें पाकिस्तान रेलवे है। ऑप्शन अगर आपकी मैट्रिक है, इंटरमीडिएट है या आपने डिप्लोमा किया है तो आप इन पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो एज अगर आपकी 18 साल से लेकर 30 साल तक आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई आपका ऑनलाइन होगा, इसमें सिर्फ आपकी ऑनलाइन अप्लीकेशन जाएगी। उसके बाद डोमिसाइल अगर आपका पूरे पाकिस्तान से है, आप इस पोस्ट के लिए पूरे पाकिस्तान से अप्लाई कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा इसमें शहर शामिल हैं। इसके बाद नेक्स्ट आपको इसकी लास्ट डेट भी मिलेगी 18 जनवरी 2026 तक आप अप्लाई कर सकते हैं। 2026 की ये सबसे पहली वैकेंसी है। अब नेक्स्ट आप चेक कर सकते हैं, लोकेशन आपको मिल जाएगी जिस पे लोकेशन में कितनी कितनी वैकेंसी है। जैसे पेशावर आप देख लें, रावलपिंडी की भी इसमें वैकेंसी शामिल है, लाहौर की भी शामिल है, मुल्तान की भी शामिल है, सखर, कोयटा। तो ये मुकम्मल आपने चेक कर लेना है। पाकिस्तान के बड़े शहरों में इनकी काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी हैं, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो टोटल पोस्ट की बात करें तो 417 इसमें पोस्ट हैं जो कि लेटेस्ट इसकी अनाउंसमेंट हुई है, गवर्नमेंट की जॉब है। अब आपने अप्लाई कैसे करना है वही मैं आपको तरीका बताता हूँ। इससे पहले आप इसमें ओपन मेरिट भी चेक कर सकते हैं, इसमें मेरिट भी मिलता है, ये भी इंफॉर्मेशन आप देख सकते हैं। अब मैं आपको इसमें टेस्ट के बारे में बताता हूँ। तो टेस्ट के बारे में ये आपको बताएंगे कि 70% आपका रिटन टेस्ट होगा। तो जिन कैंडिडेट का टेस्ट क्लियर होगा इनको ये दोबारा शॉर्टलिस्ट करेंगे। फिर आपका इंटरव्यू होता है, इंटरव्यू आपका 30% होगा, उसके बाद आपकी फाइनल सिलेक्शन होगी। तो इसकी आपने तैयारी भी करनी होगी, टेस्ट आपने लाजमी तैयार करना है। आपका रिटन टेस्ट होगा, इसका आपको पास पेपर भी मिल जाएंगे, आप उसको देख सकते हैं कि आपके इसमें कैसे टेस्ट होगा। टेस्ट अगर आप क्लियर करेंगे तो फिर आपका इंटरव्यू होगा, उसके बाद आपकी फाइनल सिलेक्शन होगी। तो सैलरी की बात करें तो इस पोस्ट की जो सैलरी है वो 50,000 रुपये होगी। अब मैं आपको इसमें मुकम्मल एडवर्टाइजमेंट भी दिखाता हूँ। इसके बाद नेक्स्ट मैं आपको तरीका सिखाता हूँ कि आप ऑनलाइन अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो आप चेक कर सकते हैं, मुकम्मल इन्फॉर्मेशन आपने चेक कर लेनी है। एडवर्टाइजमेंट में आपको ये मुकम्मल इन्फॉर्मेशन बताते हैं जॉब के वाले से। अब आपके सामने आएगा इसकी एडवर्टाइजमेंट, इसमें आप देख सकते हैं लेटेस्ट वैकेंसी है। पोस्ट नेम की बात करें तो असिस्टेंट ड्राइवर की पोस्ट है। स्केल आप इसमें चेक कर सकते हैं, 9th है। उसके बाद 417 इसमें पोस्ट हैं। तालीम भी आप इसमें देख सकते हैं, एडवर्टाइजमेंट में आपको मुकम्मल इन्फॉर्मेशन मिलती है। मैट्रिक है, इंटरमीडिएट है या आपने डिप्लोमा किया हुआ तो आप इनके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो मजीद आपको लोकेशन मिलेगी, कौन कौन सी लोकेशन की जॉब है, जैसे कि मैंने आपको स्टार्ट में दिखाया था, सारी लोकेशन आपको इसमें मिलेंगी। तो काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी है, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद आपने एक पोर्टल के जरिए अप्लाई करना होगा। सबसे पहले आपका इस पे अकाउंट बनेगा। अकाउंट बनने के बाद मुकम्मल आप अपनी प्रोफाइल बनाएंगे, उसके बाद आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इस एडवर्टाइजमेंट को आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, इसका लिंक भी मैं आपको बताऊंगा। उस लिंक पे आप क्लिक करके इसको मुकम्मल डाउनलोड कर लें। डाउनलोड करने के बाद फिर आप इसको मुकम्मल रीड भी कर सकते हैं, उसके बाद आप अप्लाई भी कर सकते हैं। तो आपका जो अप्लाई होगा वो आपका नेशनल जॉब पोर्टल के जरिए अप्लाई होगा, ऑनलाइन आपका अप्लाई होगा। मजीद आप देख लें, आपको इसका लिंक भी मिलेगा, लिंक भी मैं आपको आगे चल के बताता हूँ। उस लिंक पे आप क्लिक करेंगे तो आप इस पोर्टल पे आ जाएंगे, उसके बाद आपका अप्लाई हो जाएगा। तो नेक्स्ट आप देख लें, आपको इन्होंने एक लिंक भी दिया हुआ है, नेशनल जॉब पोर्टल। आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपने अकाउंट बनाना है, उसके बाद आपने अप्लाई करना है। अभी मैं आपको इसमें मुकम्मल तरीका सिखाता हूँ कि कौन सा पोर्टल है, आपके सामने कैसे आएगा, कैसे आपने इसमें जॉब चेक करनी है, उसके बाद डिस्क्रिप्शन आप कैसे चेक करेंगे, और साथ में आपने अप्लाई कैसे करना है। तो आपके सामने इस तरह का एक पेज ओपन होगा, पोर्टल के जरिए अप्लाई होगा, आप उसे चेक कर सकते हैं। वैकेंसियाँ भी आपको इसी पेज पे मिलेंगी। आपके सामने जब ये वाला पेज ओपन होगा तो आप इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको और भी काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी मिलती हैं, काफ़ी डिपार्टमेंट की इसमें वैकेंसी होती हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो आपने इसी लिस्ट में चेक कर लेना है। आपको इसमें रेलवे की भी एक वैकेंसी मिलेगी, आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको अप्लाई का ऑप्शन मिलेगा। जैसे कि आप देख सकते हैं, असिस्टेंट ड्राइवर की आपको इसमें लोकेशन और साथ में ये मुकम्मल इन्फॉर्मेशन भी मिलती है, इसमें कौन कौन अप्लाई कर सकता है। तो आपने अप्लाई नाउ पे तब क्लिक करना है जब आपका अकाउंट इसमें बना होगा, मुकम्मल आपकी प्रोफाइल होगी। अगर आपका अकाउंट नहीं बना हुआ तो सबसे पहले
आप अपना अकाउंट बनाएँगे। अकाउंट बनाने के लिए आपको ऊपर 2 ऑप्शन मिलती हैं, आपको साइन अप वाला ऑप्शन मिलता है, तो आपने इस साइन अप वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो सबसे पहले आपका अकाउंट बनेगा, अकाउंट बनने के बाद मुकम्मल आपने प्रोफ़ाइल बनानी है, तो इसके बाद आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब मैं आपको मुकम्मल तरीका सिखाता हूँ। तो आपने सिर्फ़ ये करना है कि आपने साइन अप वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जब आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, तो आपके सामने एक छोटा-सा फ़ॉर्म आएगा, इस फ़ॉर्म को आपने मुकम्मल फ़िल करना है, सारी इन्फॉर्मेशन आप इसमें ऐड करनी है। जब इन्फॉर्मेशन आप ऐड करेंगे, तो आपका इस पे अकाउंट बन जाएगा, इस पे पोर्टल के ज़रिए आपका अप्लाई भी होगा। आप चेक कर सकते हैं साइन अप आपके सामने आ गया। सबसे पहले आपने कैंडिडेट साइन अप करना होता है, अपना एक अकाउंट बनाना होता है और इस अकाउंट में आप देख लें क्या-क्या चीज़ आपने ऐड करनी है, मुकम्मल आपने इसमें कोई मिस्टेक वगैरह नहीं करनी। तो इसमें आपने मुकम्मल इसमें देख के उसके मुताबिक आपने इसमें साइन अप करना है। तो सबसे पहले आपने कैंडिडेट साइन अप को इसी तरह रहने देना है, उसके बाद नेक्स्ट आईडी कार्ड नंबर आप अपना लिखेंगे, इसमें आपने डैश भी डालनी है, आईडी कार्ड नंबर और ईमेल एड्रेस आपने वो बताना है जो कि आपका एक्टिव हो। जब आपको ये शॉर्टलिस्ट करेंगे तो आपको मेल करेंगे, तो ईमेल एड्रेस आप अपना बता देंगे। उसके बाद एक पासवर्ड आपने रखना है, इसमें कंफर्म पासवर्ड भी आप बताएँगे अपना। बताने के बाद आप इसको साइन अप पे क्लिक करेंगे। जब आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद आपको मेल भी आ जाएगी। आपने उस मेल पे क्लिक करके इसको दोबारा साइन इन करेंगे, एक्टिव करेंगे, तो फिर आप जिस पोस्ट के लिए भी अप्लाई करना चाहते हैं, आप इसके लिए ईज़ी अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपका साइन अप हो गया, साइन अप करने के बाद ईमेल आपने लाज़मी चेक करनी है। ईमेल चेक करने के बाद आप दोबारा इसको साइन इन करेंगे और साइन इन करने के बाद आपने इसी पोस्ट पे वापस आ जाना है जो कि मैंने आपको स्टार्ट में दिखाई थी। आप इस पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद अब आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आपने प्रोफ़ाइल लाज़मी कंप्लीट करनी होगी जो कि नेशनल जॉब की प्रोफ़ाइल होती है। तो इसमें देख लें आपके सामने भी इस तरह का पेज ओपन होगा। साइन इन करने के लिए आपने 2 चीज़ें इसमें ऐड करनी होती है। अपना आईडी कार्ड नंबर लिखेंगे, उसके बाद ईमेल एड्रेस आप अपना बताएँगे, पासवर्ड जो आपने रखा था जब आपने साइन अप किया था वो वाला पासवर्ड आप लिखेंगे। लिखने के बाद आपने साइन इन करना है। जब आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो अकाउंट आपका ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको इसमें ये पोस्ट नज़र आ जाएगी, आपने चेक भी कर लेनी है जो कि आपको पाकिस्तान रेलवे की जॉब मिलेगी। आप सिर्फ़ इस पे क्लिक करेंगे अप्लाई नाउ पे, जैसे कि आप देख सकते हैं अप्लाई वाला ऑप्शन भी आपको नज़र आ गया है। आप इस पे क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपको ये डायरेक्ट ले जाएगा अप्लाई वाले पेज पे और इस पेज पे देख लें मुकम्मल आपको इन्फॉर्मेशन बताते हैं जॉब के हवाले से। व्यू जॉब डिस्क्रिप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो आप मज़ीद भी चेक कर सकते हैं इन्फॉर्मेशन जॉब के हवाले से। तो अब आपने सिर्फ़ ये करना है कि आप इसको दोबारा फिर साइन इन करके आप सिर्फ़ क्लिक करेंगे अप्लाई नाउ पे, तो आपका अप्लाई हो जाएगा। तो इसमें ये तरीकाकार होता है कि आपने सबसे पहले अकाउंट बनाना है नेशनल जॉब पोर्टल पे। अकाउंट बनाने के बाद आप मुकम्मल प्रोफ़ाइल अपनी कंप्लीट करेंगे। अब इसमें प्रोफ़ाइल कंप्लीट हो जाएगी। कंप्लीट करने के बाद अब आपका अप्लाई हो गया। अप्लाई होने के बाद आपकी एप्लीकेशन चली जाएगी। इसके बाद फिर आपका 1 से 1.5 मंथ के बाद आपका टेस्ट होगा। आपका टेस्ट इसमें पेपर होता है एक, जो कि आपने रिटन टेस्ट देना होता है। टेस्ट अगर आपका क्लियर हो जाता है तो फिर आपको ये बुलाते हैं इंटरव्यू के लिए, इंटरव्यू आपका होगा। उसके बाद आपकी फाइनल सिलेक्शन होती है। तो ये आपकी इसी लोकेशन पे होगी जिस लोकेशन से आप अप्लाई करेंगे, तो आपका ऑनलाइन अप्लाई होगा। अप्लाई आपने करना है, उसके बाद आपने मुकम्मल चीज़ें चेक कर लेनी है, इन्फॉर्मेशन आप इसी तरह अप्लाई कर सकते हैं और अप्लाई करने के बाद आपने इसकी लाज़मी तैयारी करनी है। तैयारी करने के बाद आपने टेस्ट क्लियर करना है, उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा, फिर आपकी फाइनल सिलेक्शन होगी। तो इसका जो लिंक है वो भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। इस लिंक पे आप क्लिक करेंगे तो आप इस तरह के पेज पे आ जाएँगे और जिसके लिए भी आप अप्लाई करना चाहते हैं, आप ईज़ी अप्लाई कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको आज वीडियो बहुत पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है लाइक करें, शेयर करें, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको इस तरह की अपडेट मिलती रहती है और हमारी कोशिश होती है कि आपको एक ही वीडियो में मुकम्मल तरीकाकार भी सिखाएँ। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। अगर आपने अप्लाई करवाना हो या प्रोफेशनल सीवी बनवानी हो तो फिर आपको व्हाट्सएप नंबर मिलेगा, आप उस पे राब्ता कर सकते हैं और अप्लाई भी करा सकते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।